हाय फ्रेंड्स, मैं आबिद अंसारी, आप देख रहे हो स्टार बॉडी वर्क। ये टाटा नेक्सॉन है और ये गाड़ी बहुत मिसिंग कर रही है और पिकअप नहीं है गाड़ी को, तो ये मिस फायर है। ये गाड़ी पानी में गया था और उसके बाद में गाड़ी बंद गिर गया। इनटेक में से पानी गया इसका इंजन में और बाद में गाड़ी बंद गिर गया। और फिर बाद में इसको धक्का स्टार्ट करके स्टार्ट किया गया, गाड़ी तो स्टार्ट हो गई और ये मिसिंग करने लगा इंजन इसकी और वाइट स्मोक देने लगा। तो अभी मेरे पास आया, मैंने चेक किया तो मिस फायर तो है और पिकअप भी नहीं है और सुबह के टाइम में ज़्यादा वाइट स्मोक देता है, बाद में नॉर्मल हो जाता है। तो अभी इसका हेड खोलना पड़ेगा। मैंने इसका हेड खोल दिया हूँ। ये देख सकते हैं आप, 3 नंबर का जो पिस्टन है ये पूरा गिल्ला गिल्ला दिख रहा है और 1 नंबर का भी गिल्ला गिल्ला दिख रहा है। तो ये 2 पिस्टन, इसका दोनों का कनेक्टिंग बैंड हो चुका है। तो पिस्टन निकालते हैं बाहर और इसका सिलो भी देख सकते हैं, ये रस्ट हो गया है पानी जाने की वजह से। तो सिलो तो खैर रिप्लेस वगैरह कुछ करेंगे नहीं, उसको पेपर वगैरह मार के क्लीन कर देंगे, वो हो जाएगा। और इसका 2 कनेक्टिंग डालना पड़ेगा। तो पिस्टन बाहर लेते हैं और उसके बाद देखते हैं कितना कनेक्टिंग बैंड है। 2 तो दिख रहा है। ये हेड इसका, और इसमें डीजल डाल कर रखा मैंने, और इसका वाल भी लीकेज कर रहा है तो हेड का भी काम करना पड़ेगा। वो ये देख सकते हैं वाल लीक हो रहा है इसका, तो हेड का भी काम करना पड़ेगा। तो इसका वाल लिफ्टिंग और वाल एलसी वगैरह रिप्लेस करना पड़ेगा। तो हेड को भेजते हैं काम को। और इसकी सिलो ये देख सकते हैं, पिस्टन भी निकाल दिया मैंने और चारों सिलो इसका रस्टफ है। ये देख सकते पूरा लाल लाल हो चुका है। ये पानी जाने की वजह से हो गया इतना। तो ये तो हो जाएगा क्लीन। और आपको पिस्टन भी दिखाता हूँ इसका। ये इसका पिस्टन, तो इसका पिस्टन वगैरह सीज तो नहीं हो गया है, पिस्टन वगैरह अच्छा है। रिंग तो रिप्लेस करना पड़ेगा। और ये इसका कनेक्टिंग रॉड देख सकते हैं, बैंड दिख रहा है। आप गौर से देखोगे तो ये बैंड दिखेगा आपको, और उसकी वजह से ये मिसिंग हो रहा है बैंड रहने की वजह से। और स्टॉक बराबर उसका हो रहा नहीं पूरा और वाइट स्मोक दे रहा है ये। तो ये 2 इसका कनेक्टिंग रॉड रिप्लेस करना पड़ेगा और पिस्टन रिंग भी डालना पड़ेगा। और कनेक्टिंग बेरिंग वगैरह तो वो नहीं आएगा क्योंकि घस चुका है उसका, तो हमने वो भी रिप्लेस कर डालेंगे। हमारा हेड भी काम होके आ गया है। तो इसका कुछ वाल वगैरह गया नहीं था, तो वाल लिफ्टिंग वगैरह कर दिए, इसको वाल एलसी लिफ्टिंग कर दिए, तो ये हेड का काम हो गया। तो ब्लॉक को मैंने साफ़ कर लिया, अच्छा से क्लीन कर दिया हूँ, पेपर वगैरह मार के और पेट्रोल से अच्छा से क्लीन कर दिया। और पिस्टन लगाते हैं इसको। तो हमने इसका पूरा पार्ट्स मंगा लिया है और टोटल पार्ट इसका टाटा का है, जेन्युइन पार्ट। तो अब इसका प्राइस देख सकते हो। ये पिस्टन रिंग है, 5285 रुपीज़ का ये पिस्टन रिंग है इसका। और ये कनेक्टिंग बेरिंग है। तो ये कनेक्टिंग बेरिंग 2 टाइप में आता है। एक का प्राइस है 158 रुपीज़ और दूसरे का प्राइस है 912 रुपीज़। तो एक ये कलर में आता है कॉपर में, और एक ये एल्युमिनियम टाइप में आता है। तो 2 कलर का इसमें बेरिंग लगता है, तो इसका प्राइस ज़्यादा है। और गैस्केट भी मंगा लिया मैंने। जो भी पार्ट है सब टाटा का ही है। तो गैस्केट का प्राइस देख सकते हैं, 1278 रुपीज़ का ये है। जो भी पार्ट्स है मैंने सब टाटा की मंगाया हूँ। ये कनेक्टिंग रॉड है। तो अभी फिटिंग करते हैं इसको। अभी पिस्टन में रिंग तो लगा दिया मैंने, बेरिंग लगाता हूँ और पिस्टन फिटिंग करते हैं। अभी पिस्टन लगाने जा रहे हैं हम और इसको रिंग सेट करना है। तो ये है इसका हीरो
ये आएगा टाइमिंग साइड में, और इसका ऑयल जेट का इधर है, यानी ऑयल फिल्टर के इधर ऑयल जेट आता है इसका। तो मुझे ये ऑयल रिंग है ये साइड में नहीं लेना है, इसको इधर अपोजिट लेंगे। ये कट के इधर ऑयल का रिंग नहीं रखना है, उसका अपोजिट रखना है। और ये कंप्रेसर रिंग ये साइड में रखना है। और जो ये टॉप रिंग है तो जिधर ऑयल रिंग लिए उधर ही रख लेना है ये टॉप रिंग। तो थोड़ा क्रॉस रखेंगे, बाद में टाइट रिंग कैप्चर टाइट करने में ये आ जाएगा बीच में। तो इतने पे रखना है इसको, और पिस्टन लगा देना। तो ये हो गया इसका रिंग सेट। ऑयल का रिंग भी आ गया है बराबर। तो पिस्टन डाल दिया अभी गैसकेट लगाते हैं, गैसकेट को ऑयल लगाएंगे और हेड फिटिंग करते हैं। हमारा कैम वगैरह सब फिटिंग हो गया है, और मैंने इसका टाइमिंग भी लगा दिया है। तो इसका टाइमिंग बहुत आसान सा टाइमिंग है। तो आप देख सकते हैं इधर भी डॉट दिया है। तो ये डॉट पे कभी ना लगाए, ये डॉट पे अगर टाइमिंग लगाओगे ये साइड से तो आपका टाइमिंग रॉन्ग होगा। तो ये साइड देख सकते हैं वैक्यूम पंप के साइड में इधर डॉट दिया है। तो आपको ये डॉट मैच करना है। और उसके बाद में पट्टी कहाँ गया भाई? पट्टी इधर तो था ना, उधर है। हाँ, ये एक ऐसा पट्टी लेना है और ये पट्टी यहाँ पे मैच कर देना है। दोनों कैम का पट्टी मैच करना है सिर्फ। और क्रैंक का टाइमिंग ये फिल्टर के नीचे आता है, ऑयल फिल्टर है। तो यहाँ पे आपको अलैंकी डालना है, ये देख सकते हैं। इधर डाल करके लॉक कर देना है, 5 का अलैंकी बैठेगा तो ये आपका क्रैंक लॉक हो जाएगा। और इसका बॉस पंप में टाइमिंग नहीं दिया है, क्योंकि हाई प्रेशर पंप है तो इसको कोई भी टाइमिंग नहीं बॉस पंप में। तो आपको सिर्फ कैम का ये डॉट मैच करना है और यहाँ पे पट्टी लगा करके दोनों मैच कर लेना है। और ये डॉट, ये साइड वाला डॉट पे नहीं लगाना है, ये साइड का डॉट पे लगाओगे तो टाइमिंग रॉन्ग होगा आपका। फिर ये अगर उधर से लगा लिया तो ये पट्टी आपको ये बैठेगा नहीं बराबर, एकदम इजी बैठना चाहिए। अगर उधर से लगाओगे तो नहीं बैठेगा, तो आपका टाइमिंग रॉन्ग होगा। तो बहुत आसान सा सिंपल टाइमिंग है। और ये बोल्ट लूज रखना है, इसका कैम का जो बोल्ट है ये लूज रखना है। जब आपका टाइमिंग लग जाएगा उसके बाद में टाइट कर देना है। बस ये है इसका टाइमिंग। तो हमारा इंजन टोटल फिटिंग हो गया है। अभी गाड़ी स्टार्ट करते हैं और मशीन चेक कर लेते हैं। करो स्टार्ट।
एक्सीलेटर दो। बस, तो अभी कोई भी मिसिंग नहीं है, क्योंकि कनेक्टिंग बैंड होने की वजह से ये मिसिंग कर रहा था। इसका स्टॉक पूरा नहीं हो रहा था और उसकी वजह से मिसिंग हो रहा था और वाइट स्मोक दे रहा था। तो फाइनल इसका प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। तो फ्रेंड्स, हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।